सर्दियों के महीने में जुकाम, खांसी, बुखार इस टाइप की बीमारियाँ हो जाती हैं। तो जुकाम में छींकें भी आती हैं और खुश्की भी पैदा हो जाती है। जब खुश्की ज़्यादा पैदा हो जाती है तो उसमें खराश पैदा होती है और कभी कभी नाक बंद हो जाती है, कभी इस साइड बंद हो जाती है, कभी उस साइड बंद हो जाती है, नाक से सांस लेना मुश्किल हो जाता है। इस समस्या को दूर करने के लिए एक नुस्खा ला रहे हैं, जिसमें दो तरीके से उसका प्रयोग होता है। पहले खाने वाला और फिर दूसरा नाक में डालने वाला। खाने वाले में जीरा, घी और खांड जो राब से बनती है, जिसका सीरा निकल जाता है उसको खांड बोलते हैं। जो पंसारी के यहाँ सब चीज़ें मिल जाती हैं। तो जीरा को महीन महीन पीस लें और 50 ग्राम जीरा, 50 ग्राम घी और 50 ग्राम खांड 50 ग्राम लेके मिला लें और मिलाने के बाद ये पेस्ट तैयार हो जाएगा। इस पेस्ट को शीशे के बर्तन में मिला के रख लें और इसमें से 10 ग्राम किसी भी टाइम खाली हल्के गुनगुने पानी के साथ इसको खा लें। पहला तरीका यह है। और उसके साथ में दूसरा नुस्खा भी साथ में लेना है। भांगरे का रस 20 ग्राम और सेंधा नमक 20 ग्राम और तेल 20 ग्राम। मूंगफली का तेल हो या तिल्ली का तेल हो, 20 ग्राम तेल में डाल के इन दोनों चीज़ों को पका लें। जब समझें कि दोनों चीज़ें तेल में मिल गई हैं तो उसको उतार लें। उतार के जब ठंडा हो जाए छान के रख लें। तो उंगली से लगा के नाक में और उसको सूंघें। ये दो नुस्खे एक साथ में चलते हैं। इन दोनों नुस्खों को आप इस्तेमाल करिए और फ़ायदा उठाइए।